भारत ने पूरे 21 सालों की कड़ी मेहनत के बाद दुनिया का सबसे ऊंचा पुल बना दिया है, जो कि आईफिल टावर से भी 30 मीटर ज्यादा ऊंचा है। एक्चुअली यह है चेनाब रेल ब्रिज, जिसे जम्मू एंड कश्मीर में चेनाब नदी से करीब 359 मीटर की ऊंचाई पर बनाया गया है, जो 1315 मीटर लंबा है। इतनी ऊंचाई में होने के बावजूद भी ये पुल 260 किलोमीटर पर आवर से चलने वाली तेज हवाओं को भी झेल सकता है। यहाँ तक कि 8 मैग्नीट्यूड स्केल के भूकंप का भी इस पर कोई असर नहीं होगा। इस पुल में करीब 30,000 मैट्रिक टन से स्टील यूज हुआ है, जिस कारण इसे 21 सालों तक लगातार बनाते बनाते सरकार को इसमें 14,000 करोड़ से भी ज्यादा का खर्चा आ गया है।